और मैं आपको दिखाऊंगा कि दुनिया की कुछ सबसे खतरनाक जगहों से कैसे जिंदा बचकर निकला जा सकता है। ऐसी जगहों पर आप ज्यादा तेजी से सफर भी नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप ठंडे दिमाग से काम लेंगे तो हो सकता है आप जल्दी से और आसानी से इसे पार कर लें। पानी का बहाव बहुत तेज है। यहाँ तो मौसम भी कड़ी परीक्षा लेता है। इसे पार करना आसान नहीं है। जरा इस जगह को तो देखिए, वाकई ये नजारा बहुत खूबसूरत है। ये तूफान वाला इलाका है। जिन जगहों में दुनिया के सबसे अजीब मौसम होते हैं, ये उनमें से एक है। यहाँ टॉर्नेडोज, थंडरस्टॉर्म्स और कटरीना जैसे हरिकेन आते हैं।